ઉત્પાદનની દ્રષ્ટિએ જો વાત કરવામાં આવે તો આપણે ઉત્પાદન ભારતની અંદર વધારે થતું હોય છે જેની ડુંગળીની આપણે નિકાસ કરતા હોય છે હાલના સમયમાં નિકાસ ઉપર પ્રતિબંધ મૂકવામાં આવે તો જેના કારણે ખેડૂતોને રાતા પાણીએ રડવાનો વારો આવ્યો હતો અને તેમણે રસ્તા ઉપર ઢોળી દીધી હતી ખેર આપણે આજે એ વિષય ઉપર ચર્ચા નથી કરવી પરંતુ આજે ડુંગળીનો પાક કેવી રીતે લેવો કેવા પ્રકારના બીજની પસંદગી કરવી રોપતી વખતે તેનું શું ધ્યાન રાખવું કાળજી લેવી તેને ફંગસ કે ફૂગ ના લાગે તેને કીટાક જીવાણું ના લાગે તેના જે પત્તાઓ છે જે આપણે લીલી ડુંગળી ખાતા હોય છે તેના પત્તા ભૂરા કે કાળા ડાઘા પડી જતા હોય છે તે ના પડે તેના માટે પિયત વ્યવસ્થા કેવા પ્રકારની જમીનની કેવી રીતે તૈયારી કરવી વગેરે વિષય અંતર્ગત આપણે ચર્ચા કરીશું અને વિષય માટે ચર્ચા કરવા માટે જોડાઈ ચૂક્યા છે આપણી સાથે ખેતી નિષ્ણાત ભરતભાઈ રાજકોટ ભરતભાઈ સ્વાગત છે આપનું નમસ્કાર ભરતભાઈ આજે આપણે ચર્ચા કરવી છે ડુંગળીની ઘણી વખત ખેડૂતને માલદાર બનાવી દે છે તો ઘણી વખત રડાવતી ડુંગળી ગૃહિણીઓને તો સમારતી વખતે આંખમાંથી આંસુ નીકળતા જ હોય છે પરંતુ ખેડૂતોને પણ ઘણી વખત રડાવતી હોય છે તેવા કિસ્સા અવારનવાર બનતા હોય છે ખેર આપણે આજે એ ચર્ચા નથી કરવી પરંતુ ડુંગળીની મહત્વતા આપણા થાળીની અંદર જે ડાઇનિંગ ટેબલમાં આપણે ડુંગળીનો ઉપયોગ કરતા હોય છે એક અભિન્ન અંગ શાકભાજીનો કેવામાં આવતો હોય છે એટલે ડુંગળીની જે બિયારણની પસંદગી છે પસંદગી કે વ્યવપ્રકારે કરવી અને જમીનની તૈયારી કેવી રીતે કરવી ભરતભાઈ શું કહેશો જી જી આજ આપણે જે ચર્ચા કરી રહ્યા છે એ प्याज की ऊपर चर्चा कर रहे हैं है। इसका वैज्ञानिक नाम है एलियम सेपा है और प्याज की खेती जो है 5000 वर्ष पहले से समय से होती आ रही है यानी काफी पुराने समय से ही प्याज की खेती होती आ रही है इसमें गंधक तत्व पाया जाता है ये गंधक तत्व की वजह से ही उसमें तीखापन और एक स्मेल होती है और प्याज का दवा के रूप में भी उपयोग किया जाता है ये खून को पतला करने में इसका उपयोग होता है जिससे कि जो अपनी नशे होती है खून की नशे उसमें खून का परवा परवा बना हुआ रहता है दूसरे इसके जो उपयोग है मसाले के रूप में होती है आयुर्वेदिक औषधि के रूप में हो रही है भोजन स्वादिष्ट बनाने में इसको होती है स्लाद में इसका उपयोग है आंखों की ज्योति बढ़ाने में इसका उपयोग होता है इसका आंखों आंखों के अंदर इसका रस जो होता है उसको डाला जाता है रस बना के मवेशियों और मुर्गों के भोजन में भी इसका उपयोग है और कीटनाशक के रूप में भी इसका उपयोग लिया जाता है और साथ साथ में इसमें विटामिन सी ज्यादा होता है लोहा तत्व और चोना तत्व भी इसमें काफी ज्यादा मात्रा में पाया जाता है किसान भाई प्याज की खेती करके शानदार कमाई कर सकते हैं और इसका अच्छा लाभ पा, पाने के लिए किसानों को सही समय अच्छे मौसम और बढ़िया मिट्टी और बढ़िया बिहारण की आवश्यकता हो, होती है हमारे देश में कई राज्यों में प्याज की खेती की जाती है जिसमें महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा प्याज की खेती की जाती है वहां पे वर्ष में दो बार प्याज की खेती ली जाती है जैसे एक मई में और दूसरा नवंबर के महीने में સફેદ ડુંગળી જોવા મળતી હોય છે અને એક લાલ ડુંગળી જોવા મળતી હોય છે જે લાલાશ ઉપર હોય છે એટલે એ અલગ અલગ એનું બિયારણ આવતું હોય છે એની પસંદગી જે કરવામાં આવતી હોય છે અને ઘણી વખત આપણે જે પ્રકારે વાત કરી તો ખાસ હું ભરતભાઈ તમને જણાવવા માંગીશ કે રાજસ્થાન થી જે ડુંગળી આવતી હોય છે અમે પોતે ઘણી વખત મંગાવતા હોય છે રાજસ્થાન થી તો તેની ડુંગળીની અંદર આપણને તીખાશ નહીં પણ થોડી મીઠાશ જોવા મળતી હોય છે એક ખાઓ તો તમને તીખાશ નથી લાગતી એનું શું કારણ એક તો એ પણ જાણવું છે આપની પાસેથી વેરાયટી કે ઉપર ડિપેન્ડ કરતા અલગ અલગ વેરાયટી इसमें जैसे रेड वेराइटी आती है उसमें रेड वेरायटी में भी बहुत सारी वेराइटी वापिस डिवाइड की गई है और व्हाइट में भी बहुत सारी है दूसरा जो उसका तीखापन और मिठास जो है उसके एक उस उसपे वातावरण पे भी जाता है वहां की मिट्टी के टेक्सचर पे भी जाता है कि मिट्टी किस टाइप की है उन दो तीन चीजों पे डिपेंड करता है और वेराइटी के ऊपर डिपेंड करता है जैसे किस्में है इसमें पी आर ओ सिक्स किस्म जो है पंजाब में सबसे ज्यादा लगाई जाती है ये गहरे लाल मध्यम और बड़े गोल बल्ब वाली है और 120 दिन में ये तैयार हो जाती वेराइटी और इसका लगभग पर एकड़ में 200 200 क्विंटल पर एकड़ लगभग उतारा आता है एक पिछहत्तर से 200 क्विंटल पर एकड़ इसका उतारा आता है लॉन्ग टाइम तक इसको प्रिजर्व किया जा सकता है दूसरी जो वेराइटी है पंजाब नरोया है ये सेम लाल रंग की होती है लेकिन ये पी आर ओ सिक्स से थोड़ी बड़े आकार में होती है और इस इसमें भी रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है और ये 145 दिन में कटाई आती है इसकी यानी इसका टाइम पीरियड थोड़ा साढ़े तीन चार महीने होता है और ये लगभग 150 क्विंटल पर एकड़ के हिसाब से उत्पादन देती है तीसरी वे, वेराइटी है वो वो है पंचाव सफेद करके आती है जो सफेद प्याज आता है ये ये भी गोल सफेद होती है और एक क्विंटल पर एकड़ के हिसाब से इसका उत्पादन आता है काफी सारी वेराइटीज है उसमें नासिक रेड है बीमा किरण है बीमा शक्ति है अर्ली ग्रेनो है ये काफी हाइब्रिड वेराइटीज है जिनमें उत्पादन लगभग 130 किलो से लेके ढाई क्विंटल पर एकर उत्पादन देती है और इनका टाइम पीरियड अलग अलग 120 दिन से लगभग 135 दिन 145 दिन तक रहता जमीन है जमीन तैयारी जो करवा खास कर डूंगी ने खेती तो केवा प्रकार जमीन तैयार करवी जरूरी जी इसकी जो खेती है विभिन्न प्रकार की मिट्टी बलुई दोमट है चिकनी दोमट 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 है है भारी है गाद भारी में की जा सकती लेकिन अच्छी जल निकासी और नमी धारण क्षमता और पर्याप्त कार्बनिक पदार्थ वाली जो गहरी दोमट मिट्टी होती है उसमें प्याज सबसे बढ़िया वेरायटी में बैठता है दूसरा की ढीली और रेतीली मिट्टी होती है वो प्याज के लिए उपयुक्त नहीं है और मिट्टी का जो पी एच है वो साढ़े छ और छह से लेके साढ़े सात तक के बीच में होता है वहां पे प्याज की खेती अच्छी तरीके से की जा सकती है भूमि की तैयारी के बारे में अपन देखें तो तीन चार बार उसको गहरी मिट्टी मिट्टी को को जुताई कर दें और को बुर, बुर बुरा बना दें और बना इसके बाद में उसमें जैविक सामग्री बढ़ाने के लिए सड़ी हुई खाद या गोबर खाद जो है बीस से पच्चीस टन पर एकड़ के हिसाब से डाला जाता है फिर मिट्टी को मिक्स करके मिट्टी को समतल करें और छोटे छोटे क्यारे या नालियों में बांट दें उसको प्लांटिंग के लिए और बोवाई बोवाई का जो तरीका है वो नर्सरी तैयार करके किया जाता है प्याज की जो बोवाई है वो नर्सरी तैयार करके सरो आ, आ, करते समय अक्टूबर के और नवंबर के मध्य की जाती है और जब अंकुरण हो जाता है और पौध तैयार हो जाती है तो दिसंबर जनवरी के मध्य रोपाई रोपाई के लिए पौध तैयार हो जाती है और रोपाई के लिए 10 से 15 सेंटीमीटर की ऊंचाई वाली जो पौध होती है उसको रोपाई के लिए लेते हैं और जो स्वस्थ पौधे हैं उसका बियारण ही रोपाई के लिए लिया जाता है और तो रोपाई करते समय पंक्ति से पंक्ति के बीच 15 सेंटीमीटर का अंतर रखें और प्लांट से प्लांट साढ़े सात सेंटीमीटर का अंतर रखे बुवाई की जाती है फूग ना लगे अथवा तो मूल मूल में फंगस ना लगे ए प्रकार की का जरूरी जैसे बीज जो है एक एकड़ भूमि के लिए लगभग चार से पांच किलो बीज की आवश्यकता होती है और बीजू को पहले ट्रीट किया जाता थायरम दो ग्राम प्रति किग्रा और बेनोमाइल डब्ल्यू पी ग्राम प्रति लीटर पानी में बीजू को उपचारित करें जिससे बीजू को उपचारित करने से क्या कि डंपिंग ऑफ जो रोग आता है या स्मट रोग जो आता है उस उसमें नियंत्रण मिलता है पहले बीजू का उपचार कर ले उसके बाद ही बुआई करें उसके साथ साथ में बायो एजेंट के रूप में ट्राइ, ट्राइकोडर्मा विरिडी जो होता है वो दो ग्राम बीज लगाते वक्त दो ग्राम प्रति किग्रा बीज के साथ मिक्स करके ट्राइकोडर्मा को और फिर बीजों को लगाए तबक्कावार खातर करवा, मावे, तो तबक्कावार कितना दिवस अंतरे कितना प्रमाण कयो खातर आपव जरूरी जैसे 10-15 दिन पहले उसमें अपन छाण खातर जो एफआईएम है वो 20 से 25 टन डाल के खेत में डाल के फिर वो करें फिर उसके बाद में जो पूरे साइकिल का जो नाइट्रोजन का सोर्स है वो 40 किलो होना चाहिए और पोटास है वो 20 किलो और फोस्फोरस है 20 किलो के हिसाब से इसमें दो दो से तीन बार यूनिट को तो उसको फर्टिलाइजर को पर एकड़ के हिसाब से दिया जाना चाहिए और जब प्लांटिंग कर दिया है तो प्लांटिंग करने के लगभग पंद्रह से बीस दिन बाद माइक्रोन्यूट्रन तीन ग्राम पर लीटर और उन्नीस उन्नीस सौ ग्राम पर पंद्रह लीटर का स्प्रे करना चाहिए अच्छा ग्रोथ के लिए उन्नीस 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 कर तीन ग्राम माइक्रोन्यूटेंट चिलेटेड माइक्रोन्यूटेंट होता है तीन ग्राम पर लीटर के हिसाब से और सौ ग्राम पर पंद्रह लीटर के हिसाब से उन्नीस उन्नीस का ऊपर स्प्रे पंद्रह दिन के बाद स्प्रे करे तो उसकी वेजिटेटिव ग्रोथ बढ़िया हुई ઓકે અને તેની ગુણવત્તા વધારવા માટે પછી કેટલા દિવસના અંતરે ફરી ખાદ આપવું કારણ કે પાક જેમ જેમ તમે વાત કરી લગભગ કેટલા એકસો વીસ દિવસમાં પાક તૈયાર થઈ જાય કેટલા દિવસમાં તૈયાર થાય પાક એકસો વીસ દિન મેં વેરાયટી ડિપેન્ડ કરતા એકસો વીસ દિન પાક તૈયાર હો જતા કુછ વેરાયટી મેં એકસો ચાલીસ દિન લગતા બરાબર એકસો વીસ થી એકસો ચાલીસ દિવસમાં પાક તૈયાર થઈ જતો હોય છે ત્યારે તબક્કાવાર એને કેવા પ્રકારના ખાતરની જરૂર પડતી હોય છે इसमें जैसे नाइट्रोजन है फोस्फोरस है और पोटास है तीनों फर्टिलाइजर को हर 25-25 दिन के इंटरवल में आपको देना चाहिए जैसे नाइट्रोजन के रूप में यूरिया यूरिया आप दे सकते हैं और इसमें फोस्फोरस के रूप में एस एस पी फर्टिलाइजर यूज में ले सकते हैं और पोटास के रूप में एमओपी ले सकते हैं ऑफ पोटास वो जैसे आपका न, यूरिया का जो डोज है पूरे साइकिल का नब्बे किलो है फोस्फोरस का है एक सौ का 125 किलो है और एमओपी का 35 के है तो उसको तीन या चार टुकड़े में डिवाइड करके उसको आप दे सकते हैं हर 25 दिन के इंटरवल में फर्टिलाइजर को आप दे सकते हैं बात है नहीं वाराफर्ती आपको सारू रिजल्ट मिलते एक बार आपको और हाँ तब शुरुआत में तो आपने छाने खातर दिया है 25 टन उसके बाद में इसको आप जैसे 10-15 दिन का हो जाता है तो फिर उसमें आप तीनों का जो यूरिया है पोटास है और एस एस पी है तीनों का एक मिक्स करके फर्टिलाइजर का डोज दे सकते हैं ओके। और हर फर्टिलाइजर के डोज में 25 दिन का इंटरवल रखें बिल्कुल अच्छा अमुक में जे पत्ता है અ ડુંગળીના એ ભૂરા થઈ જવાની અથવા તો પછી ક્યાંક કાળા ધબ્બા થવાની સમસ્યા આવતી હોય છે એ શેના કારણે થતી હોય છે અને એ સમસ્યાનું નિવારણ કેવી રીતે મેળવવું અને બીજી કોઈ જીવાત ફૂગ કે ફંગસ લાગતું હોય તો એ કેવા પ્રકારની જીવાત ફૂગ ફંગસ લાગી શકવાની શક્યતા કેવા સંજોગોમાં અને એનું નિવારણ શું एक तो फंगस और जो रोग लगते हैं फूग रोग उसके लिए अपन पहले तो बीज का उपचार करने का मैंने बताया था उसमें थायरम है और उसके साथ में ट्राइकोडर्मा विरिडी है उसके साथ उसको उसका पट लगा के बीज पे फिर प्लांटिंग करें तो बियारन का जो अंकुरण है वो अच्छा होगा और वो अच्छे से ग्रो करेगा सेकेंड जैसे कि जब भी आपको फंगस का प्रॉब्लम या इसके जो इसका कंद है उसके सड़ने का प्रॉब्लम या फिर ऊपर फंगस दिख रहा है तो उसमें आप ट्राइकोडर्मा यूज ले सकते हैं पाउडर वन के जी वन एकर के हिसाब से ट्राइकोडर्मा का छिड़काव कर सकते हैं और ये सब पानी लेने के पानी लेने जब भी पानी ले रहे हैं उसके उसके दो दिन बाद आप इसको यूज में ले सकते हैं बिल्कुल तो उसमें ट्राइकोडर्मा यूज लेने से फूग नाशक का काम करेगा वो फंगस नहीं लगेगी और दूसरा केमिकल फर्टिलाइजर केमिकल फंजीसाइड यूज में लेना है तो उसमें सीओसी और सीओसी मैनकोजेप ये यूज में लिया जा सकता है और इसमें जो रोग है वो रोग जैसे थ्रिप्स रोग का इफेक्ट ज्यादा रहता है थ्रिप्स का तो थ्रिप्स के नियंत्रण के लिए जब थ्रिप्स का रोग आएगा तो उसमें 50 परसेंट तक उसकी जो फार्मर की आवक है उसको कम कर देता है ओके okay. उसका उत्पादन है वो 50 परसेंट तक कम कर सकता है तो उसकी जांच कैसे करे थ्रिप्स आया नहीं आया hmm. तो फील्ड के अंदर आप तो जो चिपचिपे और नीले पीले जो स्टिकर्स होते हैं hmm. है? उनको लगाया जाता है वो स्टिकर लगने पर उस उसपे थ्रिप्स का इफेक्ट है वो थ्रिप्स का कंट्रोल भी होगा पता भी चल जाता है कि इसमें थ्रिप्स आया है तो उसके हिसाब से फ्रिपो, आ, फ्रिपो रिजेंटा करके तीस एम एल पर लीटर पंप में स्प्रे करें प्रोफेनोफोस का पंद्रह एम एल पंद्रह लीटर पंप में स्प्रे करें और ये जो है वो दो, दो से तीन डोज दें हर दस दिन के अंतराल में इसका स्प्रे कंटिन्यू करेंगे तो उसपे रोग पे रोग पे रो, आपको नियंत्रण आ जाएगा એટલે કે ના પત્તા જે છે પત્તા એ બ્રાઉન થવાની ઘણી વખત સમસ્યા આપણને જોવા મળતી હોય છે તો એ સેના કારણે અને એનો નિવારણ કેવી રીતે કરવું જરૂરી છે કે ટ્રિપ્સ કે કારણ ભી હોતા હે યદી ટ્રિપ્સ જો હે અટેક કરેગા તો પત્તુ કો સિકડો ના જાયેગી ઓર વો ઉસકો વહા સે uska jo us pe photosynthesis process નહીં હોગા તો photosynthesis process જ હોગા તો ઉસકી વજે સે પત્તે બ્રાઉન હો જાતે હે भी एक कारण कारण कभी-कभी ब्लैक ब्लैक स्पॉट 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 या ब्राउन ब्राउन मिलते हैं, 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 वो जो और फंगस फंगस के कारण से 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 होते हैं। तो फंगस का कंट्रोल अपन सीओसी पाउडर पाउडर कर सकते हैं। को जो से किया जा तबक्का जय लगे त्या सुधी तबक्कावार पियत व्यवस्था के प्रकार करवी जरुरी यानी ये जलवायु परिस्थिति और मिट्टी के प्रकार के आधार पर सिंचाई की मात्रा को निश्चित कर सकते हैं अपन कि जलवायु कैसा और मिट्टी कैसी है पहली सिंचाई बुही बु, बु, बोते हैं उसके तुरंत बात कर, करना होता है और उसके बाद आप हर वातावरण के ऊपर डिपेंड करता है दस से पंद्रह दिन के इंटरवल में आप बुआई कर सकते हैं सिंचाई कर सकते हैं और जब भी कटिंग करना हो तो उसके दस बारह दिन पहले आपको सिंचाई को बंद कर देना है

यानी बुआई के लगभग तीन महीने बाद आप उसकी पाक आराम से ले सकते हैं अच्छा एक आज वक्त ले सका है कि एक करता वक्त? नहीं एक ही बार में जब प्याज प्याज तैयार हो जाता है यानी उसका जो कटाई का समय है उचित समय कटाई की आवश्यकता होती है क्योंकि वो सब डिपेंड करता है एक तो किस्म पे डिपेंड करता है कि कब उसकी कटाई आएगी कि कुछ किस्में 120 दिन की है कुछ 135 दिन कुछ 140 दिन की है ऐसे उस पर डिपेंड करता है और दूसरा मौसम के ऊपर भी डिपेंड करता है मौसम कैसा है और बाजार का मूल्य क्या है बाजार भाव उस समय क्या चल रहा है बाजार भाव उस समय ज्यादा हो तो उस समय वो लोग जल्दी कटाई कर देते हैं नीला प्याज भी वो सेल करते हैं बाजार भाव अच्छा हो तो और ये बाजार भाव पे बहुत डिपेंड करता है फिर जैसे पचास परसेंट जो प्याज है उसकी गर्दन जैसे नीचे झुकने लग जाती है यानी प्याज नीचे झुकने लग जा लग गया पचास परसेंट तो उसका संकेत है कि ये कटाई के लिए तैयार हो गया यानी अब प्याज तैयार है मिट्टी में तो उसको जो कटिंग है वो मैनुअल मैनुअल खुदाई की जाती कटाई है कटाई मैनुअल होती है प्याज को मैनुअल बल्ब को उखाड़ के निकाला जाता है और जब निकाल लेते हैं तो उसको दो तीन दिन के लिए खेत में रखा रहता है तो उसमें जो भी मॉइस्चर है वो थोड़ा ड्राई हो जाए मॉइस्चर की कंटेंट कम हो जाए उसके लिए उसको दो तीन दिन तक प्याज को रखा जाता है और देखा जाए तो कुछ स्टेट इसके बिहारन पे प्याज के बिहारन पे कुछ स्टेट अनुदान देती है बिहारन पे अनुदान देती है कुछ स्टेट बोने के लिए प्याज की किस्मों पे अनुदान देती है पिछहत्तर परसेंट से पचास परसेंट तक अनुदान फार्मर को दिया जाता है दूसरा जैसे कि इसमें लगभग ढाई सौ से तीन सौ क्विंटल प्रति एकड़ उसकी उपज होती है प्याज की और उससे आवक अपन देखे तो आवक मेरे हिसाब से उसका आवक जो है बाजार भाव पे डिपेंड करता है कभी बाजार भाव ज्यादा हो तो पांच से छह लाख का आवक भी आता है बाकी नॉर्मल देखा जाए तो ढाई लाख के आसपास उसकी आवक मिलती पर एकड़ से अच्छा ने खर्च देखा तो खर्चो अंदाजित कितल तो अंदाजित खर्च पचास हजार के आसपास पर एकड़ रहता है एक एकड़ में अंदाजित खर्च पचास हजार के आसपास रहता है और लगभग एवरेज आवक ढाई लाख के आसपास आ जाती है और कभी-कभी बाजार भाव ज्यादा मिलता है खेड़ूत को तो उस समय 6 लाख के आसपास भी आगम जाती है प्रिजर्व करवाने की तम बात करी तो डंगली कितना समय સુધી खेड़ूत भाई प्रिजर्व કરી શકે અને માર્કેટમાં વેચાય ત્યાં સુધી શું સમય ગાળો એવો કે જે પ્રિઝર્વ કરવા માટેનો યોગ્ય ગણી શકાય એક્ચ્યુઅલી મે પ્રિઝર્વર ફાર્મર 6 મહિને સે સાલ ભર કર સકતા હે લેકિન ઉસકો કે اچھی હવા ઓર ઉજાસ વાલી જો જગહ હોતી હે يا ઉસ ટાઈપ કે જો कंटेनर्स होते हैं जिसमें उसको अच्छे से हवा मिलती रहे उस जगह पे प्रिजर्व किया जा सकता है प्याज या फिर कोल्ड स्टोरेज में काफी लोग कोल्ड स्टोरेज में करते हैं लेकिन कोल्ड स्टोरेज में उसका व, वो बढ़ जाता है उत, ए, खर्च बढ़ जाएगा खर्च बढ़ जाएगा उसके हिसाब से आपको जो उचित जैसे कंटेनर जिसमें हवा पास हो रही है बोरी है उसमें जिसमें हवा पास आसानी से होती है उसमें प्रिजर्व किया जा सकता है

इसके लिए क्या कि जैसे एक एरिया है या एक पूरा डिस्ट्रिक्ट है जिसमें वो प्याज की खेती कर रहे हैं हुँ. तो जो प्याज की खेती वहां पे वो एक संस्था बना के या इस टाइप से बना के करे एक क्लस्टर बना के खेती करे तो क्लस्टर से उनको अच्छा प्रॉफिट मिलेगा हुँ. एक क्लस्टर होगा तो क्लस्टर से वो अपना एक साथ में माल एक जगह से दूसरी जगह उसको दे सकते हैं और बाजार भाव का वो ऑनलाइन सर्वे करके जहाँ पे जिस मंडी में ज्यादा बाजार भाव है उस मंडी में वो पहुंचा सकते हैं वो क्लस्टर बनाने से काफी फायदा है किसान भाइयों को उसके हिसाब से वो खेती एक डिजाइन कर सकते हैं अच्छी खेती डिजाइन कर सकते हैं और उसको साइंटिफिक तरीके से कर सकते हैं और बाजार भाव भी उसमें उनको अच्छा मिलेगा જે બિલકુલ એટલે વચેટીયા જે માણસો છે એ લોકો જે નફો વધારે રળી લેતા હોય છે ને જ્યારે ખરેખર જે જગતનો તાત છે ખેડૂત છે એને ઘણી વખત એવું બનતું હોય છે અને ખાસ કરીને ડુંગળી અને ટામેટા વરસમાં એક વખત એવું થતું હોય છે કે એકદમ ભાવ તળિયાના હોય છે ત્યારે ક્યારેક એવી પરિસ્થિતિ સર્જાતી હોય છે કે ભાવ આસમાને છૂતા હોય છે તેવા આપણને વિરોધાભાસ ઘણી વખત આપણને જોવા મળતો હોય છે એટલે ખેડૂતભાઈ ખાસ તકેદારી રાખવી કે આ પ્રકારનું કોઈ સંગઠન બનાવી અને તેઓ પોતે તેને સાચવીને રાખે તો ચોક્કસ એનો લાભ મળી શકે જી જી દૂસરા ક્યા કે અભિ એક્સપોર્ટ ક્યાજ કાફી હોસે ક્લસ્ટર બનાતે ક્લસ્ટર બના भाव उसका ટાઈપ सकते हैं वो एक कर सकते हैं उसमें और दूसरा क्या है भाइयों को इनके बारे में नॉलेज देना चाहिए काफी संस्था है वो काफी मीटिंग्स करती है लेकिन उनकी नॉलेज का जो न, कमी होता है उसकी वजह से थोड़ा सा उनको उसका उसमें डिफिकल्टी आती है उनको भाव मिलने में उसमें डिफिकल्टी आती है इसलिए वो जरूरी है उसके नॉलेज नॉलेज होगा हर चीज का तो वो अच्छे से खेती भी कर पाएंगे उसका अच्छा भाव ले पाएंगे इससे जहाँ से भी इसमें खेती के विषय में एक्टिव होना जरूरी है खेल वायु को हुँ. वो एक्टिव होंगे तो अच्छा उसका लाभ ले सकेंगे વાત કરવામાં આવી કે આપણે ખેતી તો કરી લેતા હોઈએ છીએ પરંતુ તેને પ્રિઝર્વ કરવાની જે સંગ્રહ કરવાની જે ક્ષમતા છે તે ખેડૂતભાઈઓ નથી કરી શકતા ક્યાંક જો ક્લસ્ટર જેવું આયોજન કરશે અને ડાયરેક્ટ જે એક્સપોર્ટ કરતા હોય છે તેમની સાથે પણ ટાઈઅપ કરી શકાય છે તેઓને મહત્તમ એનો જે લાભ છે ભાવનો ફાયદો તે લોકો ખેડૂત મિત્રો લઈ શકે દર્શક મિત્રો હતી વિષય અંતર્ગત આજની ચર્ચા ફરી મળીશું નવા વિષય સાથે ત્યાં સુધી મને આપશો રજા આપ જોતા રહો બુલેટિન ઇન્ડિયા ભરોસો ગુજરાતનો નમસ્કાર